मम्मी ने बाजार से सामान लाने को बोला है, 500 रुपए दिए हैं। अब होगी घपलेबाजी मित्र। जैसे लोहे को लोहा काटता है, जहर को जहर मारता है, वैसे ही ठंड में शरीर पर बर्फ रगड़ सकते हैं क्या? तुमसे मिलने का दिल तो बहुत होता है, मगर प्रेमियों के पीटे जाने की खबरें खूब आ रही हैं आजकल। शराब हमारे एजुकेशन सिस्टम को बढ़ावा देती है। इसको पीकर अनपढ़ भी इंग्लिश बोलने लगते हैं। अगर सरकार बोल दे कि एक पेड़ लगाओ और एक दारू की बोतल फ्री पाओ, कभी सुना है कोई लाइक करते हुए मर गया? नहीं ना। तो कर दिया करो, हंसकर ही क्यों रुक जाते हो? सब्सक्राइब्ड ऋग्वेद जाधव।